पत्रस का पहला, पहला पतरस पहला बाप मसीह का रसूल है उन मुसाफिरों के नाम जो पुंतुस, गिलितिया, कपतुकिया आसिया और बुथुनिया में जा बजा रहते हैं और खुदा बाप के इल्मे साबिक के मवाफ रूह के पाक करने से फर्माबरदार होने और यसु मसीह का खून छिड़के जाने के लिए बरगुजीदा हुए हैं फजल और इत्मीनान, तुम्हें ज्यादा हासिल होता रहे हमारे खुदावन यसु मसीह के खुदा और बाप की हमद हो जिसने यसु मसीह के मुर्दों में से जी उठने के बायस अपनी बड़ी रहमत से हमें जिंदा उम्मीद के लिए नए सिरे से पैदा किया ताकि एक गैर फानी और बेदाब और लाजवाल मीरास को हासिल करें वो तुम्हारे वास्ते जो खुदा की कुदरत से ईमान के वसीले से उस नजात के लिए जो आखिरी वक्त में जाहिर होने को तैयार है हिफाजत किए जाते हो आसमान पर महफूज है इसके सबब से तुम खुशी मनाते हो अगरचे अब चंद रोज के लिए जरूरत की वजह से तरह तरह की आजमाइशों के सबब से गमजदा हो और ये इसलिए है कि तुम्हारा आजमाया हुआ ईमान जो आग से आजमाए हुए फानी सोने से भी बहुत ही बेशकीमत है यसु मसीह के जहूर के वक्त तारीफ और जलाल और इज्जत का बायस ठहरे उससे तुम बेदेखे मोहब्बत रखते हो और अगरचे इस वक्त उसको नहीं देखते तो भी उस पर ईमान लाकर ऐसी खुशी मनाते हो जो बयान से बाहर और जलाल से भरी है और अपने ईमान का मकसद यानी रूहों की नजात हासिल करते हो इसी नजात की बाबत उन नबियों ने बड़ी तलाश और तहकीक की जिन्होंने उस फजल के बारे में जो तुम पर होने को था नबूवत की उन्होंने इस बात की तहकीक की कि मसीह का रूह जो उनमें था और पेशतर से मसीह के दुखों की और उनके बाद के जलाल की गवाही देता था वो कौन से और कैसे वक्त की तरफ इशारा करता था उन पर यह जाहिर किया गया कि वो ना अपनी बल्कि तुम्हारी खिदमत के लिए ये बातें कहा करते थे जिनकी खबर अब तुमको उनकी मारिफत मिली जिन्होंने रूहुल कुछ के वसीले से जो आसमान पर से भेजा गया तुमको खुशखबरी दी और फरिश्ते भी इन बातों पर गौर से नजर करने के मुश्ताक हैं। इस वास्ते अपनी की कमर बांध कर और होशियार होकर उस फजल की कामिल उम्मीद रखो जो यसु मसीह के जहूर के वक्त तुम पर होने वाला है और फर्मा बरदार फर्जंद होकर अपनी जहालत के जमाने की पुरानी ख्वाहिशों के ताबे न बनो बल्कि जिस तरह तुम्हारा बुलाने वाला पाक है उसी तरह तुम भी अपने सारे चाल चलन में पाक बनो क्योंकि लिखा है कि पाक हो इसलिए कि मैं पाक हूँ और जबकि तुम बाप कहकर उससे दुआ करते हो जो हर एक के काम के मवाफ बगैर तरफदारी के इंसाफ करता है तो अपनी मुसाफिरत का जमाना खौफ के साथ गुजारो क्योंकि तुम जानते हो कि तुम्हारा निकम्मा चाल चलन जो बाप दादा से चला आता था उससे तुम्हारी खलासी फानी चीजों यानी सोने चांदी के जरिए से नहीं हुई बल्कि एक बेऐब और बेदाग बर्रे यानी मसीह के बेशकीमत खून से उसका इल्म तो बनाए आलम से पेशतर से था मगर जहूर आखिर जमाने में तुम्हारी खातिर हुआ कि उसके वसीले से खुदा पर ईमान लाए हो जिसने उसको मुर्दों में से जिलाया और जलाल बख्शा ताकि तुम्हारा ईमान और उम्मीद खुदा पर हो क्योंकि तुमने हकी से अपने दिलों को पाक किया है जिससे भाइयों की बेरिया मोहब्बत पैदा हुई इसलिए जान से आपस में बहुत मोहब्बत रखो क्योंकि तुम फानी तुखम से नहीं बल्कि गैर फानी से खुदा के कलाम के वसीले से जो जिंदा और कायम है नए सिरे से पैदा हुए हो चुनाचे हर बशर घास की मानित है और उसकी सारी शान शौकत घास के फूल की मानद घास तो सूख जाती है और फूल गिर जाता है लेकिन खुदावंत का कलाम अब तक कायम रहेगा ये वही खुशखबरी का कलाम है जो तुम्हें सुनाया गया था पहला पत्रस दूसरा बाब बस हर तरह की बदखाही और सारे फरेब और रयाकारी और हसद और हर तरह की बदगोई को दूर करके नवजात बच्चों की मानब खाली के मुश्ताक रहो ताके उसके जरिए से नजात हासिल करने के लिए बढ़ते जाओ अगर तुमने खुदावंत के मेहरबान होने का मजा चखा है उसके यानी आदमियों के रद्द किए हुए पर खुदा के चुने हुए और कीमती जिंदा पत्थर के पास आकर तुम भी जिंदा पत्थरों की तरह रूहानी घर बनते जाते हो ताकि काहिनों का मुकद्दस फिर बनकर ऐसी रूहानी कुर्बानियाँ चढ़ाओ जो यसुमसी के वसीले से खुदा के नज़दीक मकबूल होती हैं। चुनाचे किताबे मुकद्दस में आया है कि देखो मैं सीन में कोने के सिरे का चुना हुआ और कीमती पत्थर रखता हूँ जो उस पर ईमान लाएगा हरगिज शर्मिंदा ना होगा बस तुम ईमान लाने वालों के लिए तो वो कीमती है मगर ईमान ना लाने वालों के लिए जिस पत्थर को मेमारों ने रद्द किया वही कोने के सिरे का पत्थर हो गया और ठेस लगने का पत्थर और ठोकर खाने की चट्टान हुआ क्योंकि वो नाफरमान होकर कलाम से ठोकर खाते हैं और इसी के लिए मुकर्रर भी हुए थे लेकिन तुम एक बरगुजीदा नस्ल शाही काहिनों का फिरका मुकद्दस कौम और ऐसी उम्मत हो जो खुदा की खास मिल्कियत है ताकि उसकी खूबियां जाहिर करो जिसने तुम्हें तारीकी से अपनी अजीब रोशनी में बुलाया है पहले तुम कोई उम्मत ना थे मगर अब खुदा की उम्मत हो तुम पर रहमत ना हुई थी मगर अब तुम पर रहमत हुई ए प्यारो मैं तुम्हारी मिन्नत करता हूं कि तुम अपने आप को परदेसी और मुसाफिर जानकर उन जिस्मानी ख्वाहिशों से परहेज करो जो रूह से लड़ाई रखती हैं और गैर कौमों में अपना चाल चलन नेक रखो ताकि जिन बातों में वो तुम्हें बदकार जानकर तुम्हारी बदगोई करते हैं तुम्हारे नेक कामों को देखकर उन्हीं के सबब से मुलाजे के दिन खुदा की तमजीद करें खुदावन की खातिर इंसान के हर एक इंतजाम के ताबे रहो बादशाह के इसलिए कि वो सबसे बुजुर्ग है और हाकिमों के इसलिए कि वो बदकारों की सजा और नेकोकारों की तारीफ के लिए उसके भेजे हुए हैं क्योंकि खुदा की ये मर्जी है कि तुम नेकी करके नादान आदमियों की जहालत की बातों को बंद कर दो और अपने आप को आजाद जानो मगर इस आजादी को बदी का पर्दा ना बनाओ बल्कि अपने आप को खुदा के बंदे जानो सबकी इज्जत करो बिरादरी से मोहब्बत रखो खुदा से डरो की इज्जत करो ऐ नौकरो बड़े खौफ से अपने मालिकों के ताबे रहो न सिर्फ नेकों और हलीमों ही के बल्कि बदमिजाजों के भी क्योंकि अगर कोई खुदा के ख्याल से बे इंसाफी के बायस दुख उठाकर तकलीफों की बर्दाश्त करे तो यह पसंदीदा है इसलिए के अगर तुमने गुनाह करके मुक्के खाए और सब्र किया तो कौन सा फख्र है हाँ अगर नेकी करके दुख पाते और सब्र करते हो तो ये खुदा के नजदीक पसंदीदा है और तुम इसी के लिए बुलाए गए हो क्योंकि मसीह भी तुम्हारे वास्ते दुख उठाकर तुम्हें एक नमूना दे गया है ताकि उसके नक्शे कदम पर चलो ना उसने गुनाह किया और ना उसके मुंह से कोई मकर की बात निकली ना वो गालियां खा कर गाली देता था और ना दुख पाकर किसी को धमकाता था बल्कि अपने आप को सच्चे इंसाफ करने वाले के सुपुर्द करता था वो आप हमारे गुनाहों को अपने बदन पर लिए हुए सलीब पर चढ़ गया ताकि हम गुनाहों के एतबार से मर कर रास्तबाजी के एतबार से जिएं और उसी के मार खाने से तुमने शिफा पाई क्योंकि पहले तुम भेड़ों की तरह भटकते फिरते थे मगर अब अपनी रूहों के गल्लाबान और निगेबान के पास फिर आ गए हो पहला पत्रस तीसरा बाब ए तुम भी अपने अपने शोहर के ताबे रहो इसलिए कि अगर बाज उनमें से कलाम को ना मानते हो तो भी तुम्हारे पाकिजा चाल चलन और खौफ को देखकर, बगैर कलाम के अपनी अपनी बीवी के चाल चलन से खुदा की तरफ खिंच जाएं। और तुम्हारा सिंगार जाहिरी ना हो यानी सर गूँधना और सोने के जेवर और तरह तरह के कपड़े पहनना बल्कि तुम्हारी बातनी और पोशीदा इंसानियत हिल्म और मिजाज की गुर्बत की गैर फानी आरइश से आरास्ता रहे क्योंकि खुदा के नज़दीक इसकी बड़ी कदर है और अगले जमाने में भी खुदा पर उम्मीद रखने वाली मुकदस औरतें अपने आप को इसी तरह संवारती और अपने अपने शोहर के ताबे रहती थी चुनाचे सारा अब्राहम के हुक्म में रहती और उसे खुदावंद कहती थी तुम भी अगर नेकी करो और किसी डरावे से ना डरो तो उसकी बेटियां हुई ऐ शोहरो तुम भी बीवियों के साथ अकलमंदी से बसर करो और औरत को नाजुक जरफ जानकर उसकी इज्जत करो और यूं समझो कि हम दोनों जिंदगी की नेमत के वारिस हैं ताकि तुम्हारी दुआएं रुक न जाए गरज सबके सब यक दिल और हमदर्द रहो बरादराना मोहब्बत रखो नरम दिल और फरोतन बनो बदी के इवज़ बदी ना करो और गाली के बदले गाली ना दो बल्कि इसके बरअक्स बरकत चाहो क्योंकि तुम बरकत के बारिश होने के लिए बुलाए गए हो चुनाचे जो कोई जिंदगी से खुश होना और अच्छे दिन देखना चाहे वो जुबान को बदी से और होटों को मकर की बात कहने से बाज रखे बदी से कनारा करे और नेकी को अमल में लाए सुलह का तालिब हो और उसकी कोशिश में रहे क्योंकि खुदावंत की नजर रात बाजों की तरफ है और उसके कान उनकी दुआ पर लगे हैं मगर बदकार खुदावंत की निगाह में है अगर तुम नेकी करने में सरगर्म हो तो तुमसे बदी करने वाला कौन है और अगर रास्तबाजी की खातिर दुख सहो भी तो तुम मुबारक हो न उनके डराने से डरो और न घबराओ बल्कि मसीह को खुदावन जानकर अपने दिलों में मुकद्दस समझो और जो कोई तुमसे तुम्हारी उम्मीद की वजह दरियाफ्त करे उसको जवाब देने के लिए हर वक्त मुस्तैद रहो मगर हिल्म और खौफ के साथ और नीयत भी नेक रखो ताकि जिन बातों में तुम्हारी बदगोई होती है उन्हीं में वो लोग शर्मिंदा हों, जो तुम्हारे मसीही नेक चाल -चलन पर लांतान करते हैं क्योंकि अगर खुदा की यही मर्जी हो कि तुम नेकी करने के सबब से दुख उठाओ तो ये बदी करने के सबब से दुख उठाने से बेहतर है इसलिए कि मसीह ने भी यानी रास्तबाज ने नारास्तों के लिए गुनाहों के बायस एक बार दुख उठाया ताकि हमको खुदा के पास पहुंचाए वो जिस्म के एतबार से तो मारा गया लेकिन रूह के एतबार से जिंदा किया गया इसी में उसने जाकर उन कैदी रूहों में मुनादी की जो उस अगले जमाने में नाफरमान थी जब खुदा नूह के वक्त में तहमुल करके ठहरा रहा था और वो कश्ती तैयार हो रही थी जिस पर सवार होकर थोड़े से आदमी यानी आठ जाने पानी के वसीले से बची और उसी पानी का मुशाबे भी यानी मसीह के जी उठने के वसीले से अब तुम्हें बचाता है उससे जिस्म की नजासत का दूर करना मुराद नहीं बल्कि खालिश नियत से खुदा का तालिब होना मुराद है वो आसमान पर जाकर खुदा की दाहनी तरफ बैठा है और फरिश्ते और इख्तियार और कुदरतें उसके ताबे की गई हैं पहला पत्रस चौथा बाब बस जबकि मसीह ने जिस्म के एतबार से दुख उठाया तो तुम भी ऐसा ही मिजाज इख्तियार करके हथियार बंद बनो क्योंकि जिसने जिस्म के एतबार से दुख उठाया उसने गुनाह से फरागत पाई ताकि आइंदा को अपनी बाकी जिस्मानी जिंदगी आदमियों की ख्वाहिशों के मुताबिक ना गुजारे बल्कि खुदा की मर्जी के मुताबिक इस वास्ते के गैर कौमों की मर्जी के मवाफ काम करने और परस्ती, बुरी शहाबतरी नाचरंग नशाबाजी और मक़रूह बुत परस्ती में जिस कदर हमने पहले वक्त गुजारा वही बहुत है इस पर वो ताजुब करते हैं कि तुम उसी सख्त बदचलनी तक उनका साथ नहीं देते और लान तान करते हैं उन्हें उसी को हिसाब देना पड़ेगा जो जिंदों और मुर्दों का इंसाफ करने को तैयार है क्योंकि मुर्दों को भी खुशखबरी इसीलिए सुनाई गई थी कि जिस्म के लिहाज से तो आदमियों के मुताबिक उनका इंसाफ हो लेकिन रूह के लिहाज से खुदा के मुताबिक जिंदा रहें, सब चीजों का खात्मा जल्द होने वाला है बस होशियार रहो और दुआ करने के लिए तैयार सबसे बढ़कर ये है कि आपस में बड़ी मोहब्बत रखो क्योंकि मोहब्बत बहुत से गुनाहों पर पर्दा डाल देती है बगैर बुढ़ आपस में मुसाफिर परवरी करो जिनको जिस जिस कदर नेमत मिली है वो उसे खुदा की मुख्तलिफ नेमतों के अच्छे मुख्तारों की तरह एक दूसरे की खिदमत में सर्फ करें अगर कोई कुछ कहे तो ऐसा कहे के गोया खुदा का कलाम है अगर कोई खिदमत करे तो उस ताकत के मुताबिक करे जो खुदा दे ताकि सब बातों में यसु मसीह के वसीले से खुदा का जलाल जाहिर हो जलाल और सल्तनत अबदुल आबाद उसी की है आमीन ए प्यारो जो मुसीबत की आग तुम्हारी आजमाइश के लिए तुम में भड़की है ये समझकर उससे ताजुब ना करो कि ये एक अनोखी बात हम पर वाकई हुई है बल्कि मसीह के दुखों में जू जूं शरीक हो खुशी करो ताकि उसके जलाल के जहूर के वक्त भी निहायत खुश हो अगर के के नाम के सबब से तुम्हें मलामत की जाती है तो तुम मुबारक हो क्योंकि जलाल का रुख यानी खुदा का रुख तुम पर साया करता है तुम में से कोई शख्स खूनी या चोर या बदकार या औरों के काम में दस्त अंदाज होकर दुख ना पाए लेकिन अगर मसीही होने के बायस कोई शख्स दुख पाए तो शर्माए नहीं बल्कि इस नाम के सबब से खुदा की तमजीद करे क्योंकि वो वक्त आ पहुंचा है कि खुदा के घर से अदालत शुरू हो और जब हम ही से शुरू होगी तो उनका क्या अंजाम होगा जो खुदा की खुशखबरी को नहीं मानते और जब रात बाज ही मुश्किल से निजात पाएगा तो बेदीन और गुनागार का क्या ठिकाना बस जो खुदा की मर्जी के मवाफिक दुख पाते हैं वो नेकी करके अपनी जानों को वफादार खालिक के सुपुर्द करें पहला पत्रस पांचवा बाब तुम में जो बुजुर्ग हैं, मैं उनकी तरह बुजुर्ग और मसीह के दुखों का गवाह और जाहिर होने वाले जलाल में शरीक भी होकर उनको ये नसीहत करता हूं कि खुदा के उस गले की गल्लाबानी करो जो तुम में है लाचारी से निगहबानी ना करो बल्कि खुदा की मर्जी के मवाफिक खुशी से और नाजायज नफे के लिए नहीं बल्कि दिली शौक से और जो लोग तुम्हारे सुपुर्द हैं उन पर हुकूमत ना जताओ बल्कि गले के लिए नमूना बनो और जब सरदार गल्लाबान जाहिर होगा तो तुमको जलाल का ऐसा सहरा मिलेगा जो मुरझाने का नहीं ऐ जवानों तुम भी बुजुर्गों के ताबे रहो बल्कि सबके सब एक दूसरे की खिदमत के लिए फरोतनी से कमर बसता रहो इसलिए के खुदा मगरूरों का मुकाबला करता है मगर फरोतनों को तोफीक बख्शता है बस खुदा के कवि हाथ के नीचे फरोतनी से रहो ताकि वो तुम्हें वक्त पर सर सरबुलंद करे और अपनी सारी फिक्र उसी पर डाल दो क्योंकि उसको तुम्हारी फिक्र है तुम होशियार और बेदार रहो, तुम्हारा मुखालिफ बेदारा गरजने वाले शेर बब्बर की तरह ढूंढता फिरता है, कि किसको फार खाए, तुम ईमान में मजबूत होकर और ये जानकर उसका मुकाबला करो कि तुम्हारे भाई जो दुनिया में हैं, ऐसे ही दुख उठा रहे हैं अब खुदा जो हर तरह के फजल का चश्मा है जिसने तुमको मसीह में अपने अबी जलाल के लिए बुलाया तुम्हारे थोड़ी मुद्दत तक दुख उठाने के बाद आप ही तुम्हें कामिल और कायम और मजबूत करेगा आबाद उसी की सल्तनत रहे आमीन मैंने सिल्वानुस की मार्फत जो मेरी दानिश में दयानतदार भाई है मुख्तसर तौर पर लिखकर तुम्हें नसीहत की और ये गवाही दी कि खुदा का सच्चा फजल यही है इसी पर कायम रहो जो बाबल में तुम्हारी तरह बरगुजीदा है वो और मेरा बेटा मरकस तुम्हें सलाम कहते हैं मोहब्बत से बोसे ले लेकर आपस में सलाम करो तुम सबको जो मसीह में हो इत्मीनान हासिल होता रहे